छींक आना एक नेचुरल प्रोसेस है, इसको रोकना नहीं चाहिए। इसको रोकने के कुछ नुकसान हो सकते हैं जिसकी आज मैं चर्चा करने वाला हूं। सबसे पहला क्या होगा कि जो नाक की हड्डी है इसके ऊपर नुकसान हो सकता है, यहाँ पे आपको चोट लग सकती है, हो सकता है छोटी मोटी ब्लीडिंग भी आ जाए। दूसरे नंबर पे आता है कान का पर्दा, जिससे सुनाई देने में दिक्कत आ सकती है। अगर जोर से छींक को रोका गया तो कान के पर्दे में छेद हो सकता है, कान के पर्दे में डैमेज हो सकती है। तीसरे नंबर पे आती है आंखें। अगर हम छींक रोकते हैं तो आंखों में लाली आ सकती है, आंखों में दर्द हो सकता है। और नेक्स्ट नंबर, चौथे नंबर पे आता है सर दर्द। अगर हम रोकते हैं तो हमारे सर में दर्द हो सकता है। और पांचवें नंबर पे आता है पेट की समस्या। अगर हम छींक को रोकते हैं तो पेट में दर्द हो सकता है, पेट उफर सकता है। ये सारी बातें, अगर पेट की समस्या पहले से है तो ये छींक रोकने से ये समस्या बढ़ सकती है। तो छींक नेचुरल है, इसको रोके नहीं, इसको जाने दें, इसके साथ खिलवाड़ ना करें। इसके साथ खिलवाड़ करने से आपकी सेहत को नुकसान हो सकता है। स्वस्थ रहें, खुश रहें।